अपने आप को कभी भी किसी के साथ कंपेयर नहीं करना चाहिए जब भी आप अपने आप को किसी दूसरे के इंसान के साथ कंपेयर करेंगे तब तब आपको और कुछ भी नहीं सिर्फ नेगेटिव थिंकिंग आएगी अपने आप को नुकसान पहुंचाएंगे। अलबत् हम इस दुनिया में रहते हैं कभी कभार बंदा अपने से ज्यादा अच्छी चीज को देख कर, उसका कायल हो जाता है और अपने जहन में सोचने लग पड़ता है यार वो मुझसे कितना ज्यादा अच्छा है उसके पास इतना पैसा है वो यूरोप में रह रहा है वो ऐसी जिंदगी गुजार रहा है मैं ऐसी यकीन माने इसके दिन में परेशानी के और कुछ भी नहीं हो जी इसलिए जब भी आपका अपने आप को किसी के साथ कंपेयर करने का दिल करे, तो हमेशा के लिए हमेशा के लिए अपने से नीचे वाले इंसान से अपने आप को कंपेयर करें जब भी आप अपने आप को अपने से नीचे दर्जे के इंसान के अपने से गरीब इंसान से आपसे कम कामयाब आप इंसान से कंपेयर करेंगे आपको दिल से होगा, आपको अल्लाह का शुक्र अदा करने का दिल करेगा इसकी मिसाल मैं आपको एक देता हूँ कि बहुत ही पुराना वाक्य है मुझे अब याद नहीं कि इसके साथ ये मनसूब है कि एक बहुत ही नेक अल्लाह तला का इंसान रास्ते में सफर कर रहा था तो उसकी जो जूती है वो टूट गई तो अब जूती उस वो पहन नहीं था सकता उसने फेंक फेंकती और नंगे पाऊँ अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा था तो रस्ते, तो रस्ते में अल्लाह तला से शिकवा करने लग पड़े कि या अल्लाह कि ये मैं तेरा नेक बता हूं और देख कि मेरी नंगे पाऊ मैं सफर कर रहा हूँ तो जैसे ही थोड़ा सा आगे गुजरता है कि क्या देखता है कि एक इंसान है उसके दोनों पाऊँ ही नहीं तो उनके दिल में बहुत खोफ अल्लाह तला फिर थोड़ा सा आगे चले तो एक और इंसान नजर आता है कि जिसके दोनों टांगे ही नहीं थी तो जैसे ही उसको देखा कि अल्लाह तला के आगे दुआ की या अल्लाह मुझे माफ फरमा दे तेरा बहुत बहुत लाख लाख शुक्र है चाहे मेरे पास जूती नहीं लेकिन तुमने मुझे मेरे पाओ से सलामत दी जिसके साथ मैं चल सकता हूँ तुमने मुझे अपनी टांगे सही सलामत मुझे अता फरमाई कि जिसके साथ मैं बैठ सकता हूँ अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा हूँ या मुझे माफ फरमा दे तेरा बहुत बहुत लाख लाख शुक्र है कि मैं बहुत ज्यादा इंसानों से बेहतर हूँ इसलिए मैं भी यही एंड पे फिर कहूंगा कि जब भी आपको अपने आप को कंपेयर करने का दिल करे तो अपने से छोटे इंसान के साथ अपने से कम दर्जे इंसान के साथ अपने आप को कंपेयर करें इससे आपको अल्लाह तला से ज्यादा होगी अल्लाह तला का शुक्र अदा करने का दिल करेगा अल्लाह अल्लाह तला भी आपसे खुश होंगे लिहाजा आपके सुकून होगा आप होंगे लेकिन आखिर में यही कहूंगा ये बंदे किसी भी जगह पर किसी भी चीज पर राजी नहीं रहते अल्लाह तला के दिए हुए पर शुक्र अदा करना चाहिए वो जिस हाल में रखे हमें उसमें शुक्र अदा करना चाहिए सब्र करना चाहिए अल्लाह तला को हमसे सात नौ से भी ज्यादा प्यार है लिहाजा वो हमें कभी भी किसी भी हाल में अकेले नहीं छोड़ेंगे परेशान नहीं छोड़ेंगे इसी के साथ व